नमस्ते इंडिया। मैं मित्रलाल शर्मा, न्यूज़ 99 का चीफ ब्यूरो, और आज हम सीधा प्रसारण करते हुए सिक्किम, और आज हम पहुंचे हैं रीनक कॉन्स्टिट्यूंसी ताजा रिपोर्ट ईस्ट डिस्ट्रिक्ट। और आज इस जगह पे एक बड़ा सा मुद्दा जो यहाँ के आम लोकल विलेजर्स को उठाना पड़ रहा है, और उन्हें ऐसे और कई सारी कठिनाइयों से जूझना पड़ रहा है। और जो यहाँ पे विशेष मुद्दा जो आज हम आपके सामने दर्शित करेंगे कि 100 ट्रक दिन प्रतिदिन उनके घरों से गुजरते हुए जो पॉल्यूशन उनके घरों में, उनके वस्तु, उनके खेती पाती, उनके बड़े बुजुर्ग बच्चों पर एक हानिकारक साबित हो रहे हैं। ಇದರಲ್ಲಿ कस्तो धुलो उडाउँछ और इस ट्रक के मेंबर जो हेड हमारे आलम रहे हैं। और हम विशेष जानकारी देते हुए कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें, अपने विचार व्यक्त करें। हम चाहेंगे कि उनके हक के लिए आप इस वीडियो पर अपने अपने विचार व्यक्त करें। ऐसे और भी कई सारे परेशानियां जो उन्हें इस ट्रक जो उनके घरों से गुजरते हैं, 100 ट्रक उनके घरों से गुजरते, धूल मिट्टी जो उनके वातावरण को बिगाड़ रहे हैं, और उनके बच्चों को बीमारी, उनके बूढ़े बुजुर्ग को ऐसे परेशानियों से जूझना पड़ रहा है। और ऐसे और अन्य जो आप इस वीडियो को शेयर करें, देखें और अपने विचार व्यक्त करें। हम न्यूज़ 99 की ओर से फुली सपोर्ट करते हुए इस जगह ताज़ा रिपोर्ट रीनक कॉन्स्टिट्यूंसी से हम सीधा प्रसारण करते हुए